दोस्तों आखिर रोनाल्डो और मेसी का असली आवाज कैसा है? वैसे तो मैं रोनाल्डो और मेसी के वीडियोस पर अपना वॉइस ओवर करता हूँ, लेकिन असली में इनका आवाज कैसा है तो आइए सुनते हैं। लेकिन उससे पहले रोनाल्डो और मेसी के फैंस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में CR7 जरूर लिख देना। तो हम सबसे पहले मेसी की आवाज को सुनते हैं। और अब बारी आती है हमारे फेवरेट खिलाड़ी रोनाल्डो की, तो आइए सुनते हैं इनके असली आवाज को। I don't like to, for example, to run in a treadmill. I don't like. I prefer to run in a pitch, but in treadmill I don't like.